डाबर हनीड्स हर्बल कफ रेमेडी सिप। डाबर हनीड्स हर्बल कफ रेमेडी खांसी से प्रभावी राहत प्रदान करता है। यह तुलसी, मुलेठी, बनपशा और अन्य गुणकारी सामग्रियों से भरपूर एक आयुर्वेदिक उपाय है। यह चिकित्सकीय रूप से सिद्ध है और तीव्र खांसी और गले में जलन के खिलाफ तेजी से राहत प्रदान करता है। मुख्य सामग्री: डाबर हनीड्स के प्रत्येक चम्मच 5 मिली में निम्न से प्राप्त अर्क होता है: तुलसी 50.0 मिलीग्राम, मुलेठी 50.0 मिलीग्राम, बनसा 50.0 मिलीग्राम, कटकरी 50.0 मिलीग्राम, तालिसपत्र 50.0 मिलीग्राम, सुंठी 25.0 मिलीग्राम, पिप्पली 25.0 मिलीग्राम, वसाका 25.0 मिलीग्राम, शती 25.0 मिलीग्राम, पुदीना सत्व 3.0 मिलीग्राम, शुद्ध मधु हनी 1.75 ग्राम। संकेत: प्रभावी रूप से खांसी को नियंत्रित करता है, गले की जलन से राहत दिलाता है। प्रमुख लाभ: शहद खांसी और गले की जलन से राहत दिलाने में मदद करता है। तुलसी में एंटीट्यूसिव गुण होते हैं जो खांसी और सर्दी के लक्षणों से राहत दिलाने में मदद करते हैं। मुलेठी गले की खराश दूर करने का काम करती है। सुंठी और बनपशा में कफ निसारक गुण होते हैं जो कफ के निष्कासन में मदद करते हैं, जिससे आप तेजी से ठीक हो सकते हैं। खुराक: बच्चे 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार, वयस्क 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार। सुरक्षा जानकारी: अनुशंसित खुराक से अधिक न लें। उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। सीधी धूप से दूर ठंडी, सूखी जगह पर स्टोर करें। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।